السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما قادرا سميعا بصيرا، والصلاة والسلام على رسوله محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الذي بعث إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. معزز ناظرين، ایک بار پھر سے میں خلیل الرحمن سنابلی آپ تمام ناظرین کا استقبال کرتا ہوں آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات کی اس نشست میں. آپ کے سامنے تذکرہ کیا جا رہا تھا کہ انسان کو زبان کی وجہ سے کون کون سے نقصانات برداشت کرنے پڑتے ہیں. کچھ نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا پچھلی نشستوں میں. آپ کے سامنے اس سے پہلے کی نشست میں بیان کیا گیا کہ جھوٹ شریعت اسلامیہ کی نظر میں کتنا عظیم جرم ہے. جھوٹ جو زبان کے ذریعے ہم اور آپ ادا کرتے ہیں، یہ کئی طرح کا ہوا کرتا ہے. کبھی اللہ پر انسان جھوٹ بات بولتا ہے، کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ کی نسبت کر دی جاتی ہے. جھوٹ کے نقصانات کیا ہیں؟ اس تعلق سے میں نے ایک نقصان کا تذکرہ آپ کے سامنے پچھلی نشست میں کیا. آئیے جانتے ہیں کہ مزید جھوٹ کے نقصانات کیا ہوتے ہیں. آپ کے سامنے پہلے نقصان کا تذکرہ کیا گیا کہ انسان جھوٹ بولنے کی وجہ سے اللہ کی جانب سے ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا سورہ زمر کے اندر آیت نمبر 3، ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، اللہ ایسے بندے کو، ایسے انسان کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہے اور ناشکرا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنے والا ہے. مزید دوسرا نقصان جو جھوٹ کی وجہ سے انسان برداشت کرتا ہے یا انسان کو لائق ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے ایسے بندے پر جو بندہ جھوٹ سے کام لیتا ہے، جو بندہ جھوٹ بات کہتا ہے، غلط بیانی سے کام لیتا ہے، ایسے شخص پر اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے. اللہ فرماتا ہے سورہ آل عمران کے اندر آیت نمبر 61، فَنَجْعَلْ لَعْنَتَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، جھوٹ بات بیان کرنے والوں پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت کریں گے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹے انسانوں پر، غلط بیانی سے کام لینے والے بندوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت نازل ہوتی ہے. اسی طرح سے تیسرا نقصان، تیسرا خسارہ جو انسان کو برداشت کرنا پڑتا ہے، یہ منافقین کی صفت. یہ بڑا خسارہ ہے کہ انسان کا شمار جھوٹ بولنے کی وجہ سے منافقین کی صف میں ہو جاتا ہے، اور منافقین کے زمرے میں ایسا انسان آ جاتا ہے جو انسان غلط بیانی سے کام لیتا ہے، جھوٹ بولتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، حدیث ہے، فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، چار صفتیں، چار عادتیں، چار باتیں جس انسان کے اندر پائی جائیں، کان منافقا خالصا، وہ پیور منافق، وہ سب سے خالص منافق ہوگا، اول درجے کا منافق اسے مانا جائے گا. وَمَنْ كَانَتْ فِيهِ خَصْلَةٌ مِّنْهُنَّ، لیکن جس انسان کے اندر ان چار عادتوں میں سے کوئی ایک عادت موجود ہو، ایسا شخص، كَانَتْ فِيهِ خَصْلَةٌ مِّنْ نفاق، اس کے اندر نفاق کی ایک عادت ہوگی، ایسے شخص کے اندر نفاق کی ایک خصلت ہوگی، حَتَّى يَدَعَهَا، یہاں تک کہ وہ اس عادت کو، اس خصلت کو چھوڑ دے، منافقین کی صفات کو وہ چھوڑ دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھوڑ دے گا تو منافقین کی صف سے وہ نکل جائے گا. وہ چار صفات کون سی ہیں کہ اگر کسی کے اندر ہوں تو وہ پیور منافق ہوگا؟ فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اِذَا تُمِنَ خَانَ، ایسا انسان کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے، جب اس کے پاس کوئی چیز بطور امانت رکھی جائے، خانہ، تو وہ خیانت کرے. کوئی انسان آتا ہے کسی انسان کے پاس، اس کے پاس 10,000 روپے، 20,000 روپے بطور امانت رکھ کر چلے جاتا ہے، کہتا ہے ایک مہینے کے بعد آؤں گا اور میں اپنے 10,000 روپے آپ کے پاس سے لے کر جاؤں گا، 20,000 روپے آپ کے پاس سے لے کر جاؤں گا، لیکن جب وہ واپس آتا ہے مانگنے کے لیے، اپنی امانت واپس لینے کے لیے، یہ انسان کہتا ہے کہ تم نے میرے پاس 10,000 روپے نہیں رکھے،
₹5,000 रखे, या इसी तरह से गलत बयानी से काम लेता है कि तुमने रखे ही नहीं, झूठ बोल देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये पहली सिफत है, हालांकि अल्लाह ने फरमाया है इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, कि अल्लाह तुम्हें इस बात का हुक्म देता है कि तुम अमानतों को उनके मालिकों तक पहुँचा दो, अदा कर दो, जो अमानत के अहल हैं, जिन्होंने अमानत तुम्हारे पास रखी है तुम अमानत उन तक पहुँचा दो। लेकिन मुनाफिकीन की सिफत है कि वो अमानत में खयानत करते हैं, लिहाजा ऐसे लोगों को, जो लोग अमानत में खयानत करते हैं, इस बात से होशियार रहना चाहिए कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तंबीह के अंदर शामिल हैं। मज़ीद फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरी सिफत आपने बतलाई मुनाफिकीन की, वइज़ा हद्दथा कज़बा, जब वो बोलते हैं, जब वो बात करते हैं, किसी इंसान से गुफ्तगू और बातचीत होती है, कज़बा, बात बात में झूठ बोल दिया करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से, अल्लाह के ताल्लुक़ से अपने आम बातचीत में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मसाइल में इंसान झूठ से काम लेता है, ऐसा इंसान मुनाफिक है, उसके अंदर मुनाफिकीन की खसलत पाई जाती है। वइज़ा आहद गदरा, अगर वादा करता है किसी ताल्लुक़ से, किसी मसले के बारे में, किसी मामले में, अहद पैमान होता है दो फरीक में, दो जमात में, दो लोगों में, ऐसी सूरत में होना ये चाहिए कि वादे को पूरा करें, जिस दिन का वक्त मुकर्रर किया गया था, जो टारगेट रखा गया था, वो उस दिन तक उस टारगेट को मुकम्मल कर लें। लेकिन मुनाफिकीन की आदत है, खसलत है कि जब ये अहद पैमान करते हैं, वादा करते हैं, तो धोखा देते हैं, वादा खिलाफी करते हैं और अहद पैमान को तोड़ दिया करते हैं। वह इदा खासमा फाजारा, और कभी अगर इख्तलाफ हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाए, या इसी तरह से बहस तक बात पहुंच जाए, तो ये बात करते हुए, इख्तलाफ करते हुए और बहस व जिदाल करते हुए ये लोग गाली गलोच करते हैं, फिस्क व फुजूर अपनी ज़बान से निकालते हैं। ये चार सिफतें जिनका तज़किरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर किया और आपने बतलाया, ये मुनाफिकीन की खसलत हैं। लिहाजा हम और आपको इससे बचना चाहिए, अमानत में खयानत ना करें, बात बात में झूठ ना बोलें, इसी तरह से वादा करें तो वादे को पूरा करें, वादा खिलाफी ना करें, अहदो पैमान को ना तोड़ें। इसी तरह से अगर कभी बहस की नौबत आ जाए, अगर कभी किसी से लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाए, इख्तलाफ की बात आ जाए, तो हम और आप अदब के साथ बात करें, अखलाक के साथ बात करें और अपनी बातों में गाली गलौज ना दें, किसी पर सबो शतम ना करें और किसी को बुरा भला ना कहें, क्योंकि ये सारी सिफतें, ये चारों आदतें मुनाफिकीन की खसलत हैं और आपने फरमाया इंसान को इससे बचना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हमने देखा कि मुनाफिकीन की एक आदत, एक सिफत जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाई, वइज़ा हद्दथ कज़बा, जब वो बात करते हैं तो झूठ बोलते हैं, लिहाजा झूठ बोलने वाला मुनाफिकीन की सिफत को अपनाता है, इंसान को इससे एहतराज करना चाहिए, इंसान को इससे बचना चाहिए। ये वो नुकसानात हैं जो इंसान को दुनिया के अंदर बर्दाश्त करने पड़ते हैं झूठ की वजह से। आइए देखते हैं कि झूठ की सज़ा आखिरत में क्या मिलने वाली है। कुछ नुकसानात का या कुछ सज़ाओं का तذکرہ मैंने किया, जैसा कि वयौमल क़ियामति तरा अल्लज़ीन कज़बू अलल्लाहि वुजूहुहुम मुस्वद्दा, ऐसे बंदे के चेहरे को अल्लाह सियाह कर देगा जो अल्लाह के ताल्लुक़ से झूठ बोलता है। मज़ीद एक रिवायत में आपके सामने बयान करूँ, बड़ा खसारा है झूठ बोलने वाले के लिए, बड़ा खसारा ऐसे लोगों के लिए आखिरत के मैदान में जो अपनी बात में झूठ बोलते हैं, गलत बयानी से काम लेते हैं। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की हदीस है, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, फरमाते हैं मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आप बयान कर रहे थे, मन तहल्लमा बिहुल्म, जिसने कोई ऐसा ख्वाब बयान किया, जिसने कोई ऐसा ख्वाब बयान किया, लम यरहू, जिस ख्वाब को उसने देखा नहीं, यानी ख्वाब कुछ और देखा था लेकिन मुआशरे के अंदर आकर कोई और ख्वाब बयान कर रहा है, ख्वाब में कुछ और देखा था लेकिन मुआशरे के लोगों में कुछ और बयान कर रहा है। फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल्लिफा अन याक़िद बैन शईरतैन वलन यफ़अला, उसे इस बात का मुकल्लब बनाया जाएगा क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में, आखिरत में। फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बात का हुक्म दिया जाएगा कि वो जौ के दो दानों के दरमियान गिरह लगाए, जो का दाना छोटा छोटा होता है, अल्लाह हुक्म देगा, उसे इस बात का मुकल्लब बनाएगा झूठ बोलने वाले को कि तुम जौ के दो दानों के दरमियान गिरह लगाओ।
गांठ बांधो, ऐसा इंसान क्या इस काम को कर सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही इस तशवीश का जवाब दे दिया, खुद ही इस सवाल का जवाब दे दिया आपने, वलयफअला, वो इंसान जो के दो दानों के दरमियान गिरह कभी भी नहीं लगा सकेगा। लिहाजा जिस तरह जो के दो दानों के दरमियान गिरह नहीं लगाई जा सकती है, इसी तरह इंसान को झूठ बात से इज्तनाब करना चाहिए, वरना अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसे इस बात का मुकल्लब बनाएगा। मज़ीद फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन झूठ बोलने वाले को क्या सज़ा मिलती है? या मरने के बाद कब्र के अंदर या आलम बरज़ख में ऐसे इंसान को कौन कौन सी सज़ाएँ मिलती हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी, आपका ये वतीरा और आपका तरीक़ा था, फजर की नमाज़ पढ़ाने के बाद आप सहाबा की तरफ अपना रुख करते थे और सहाबा से सवाल करते थे, तुम में से आज किसी ने ख्वाब देखा है? अगर कोई सहाबी बयान करते कि हाँ मैंने ख्वाब देखा है, सहाबी का ख्वाब आप सुनते और उस ख्वाब की ताबीर आप बयान करते। एक दिन ऐसा ही वाकया हुआ, आपने पूछा सहाबे किराम से, किसी ने नहीं कहा कि हाँ मैंने आज ख्वाब देखा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज मैंने ख्वाब देखा। फरमाते हैं, ख्वाब में मैंने देखा कि दो आदमी आए, दो इंसान आए, वो फरिश्ते थे, वो दोनों मुझे लेकर गए। फरमाते हैं कि ऐसे ऐसे मकाम पर लेकर गए, ऐसे ऐसे इंसानों को मैंने देखा। बड़ी लंबी हदीस है, आपने उसके अंदर तस्करा किया। आपने उन बातों में एक बात बयान की कि मैंने एक ऐसे इंसान को एक मकाम पर देखा गुद्दी के बल जो चित लेटा हुआ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके पास एक दूसरा इंसान मौजूद है जिसके हाथ में लोहे का जंबूर है, वो इंसान उसके एक तरफ जाता है और उसके जबड़े को गुद्दी तक चीरता है, फिर इसी तरह आता है और आँख से गुद्दी तक चीरता है, ये मामला अंजाम पाता है, फिर उसके बाद वो उसकी दूसरी तरफ आता है और फिर दूसरी तरफ भी ऐसा ही मामला करता है। जब वो लोहे के जंबूर वाला इंसान उसके साथ ऐसा मामला दूसरी तरफ कर रहा होता है तो पहली तरफ वाला या पहली जानिब वाला हिस्सा दोबारा सही सालिम हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने ये माजरा देखा, मैंने ये मंजर देखा उस इंसान के साथ, ये माजरा मैंने देखा, ये मंजर देखने के बाद मैंने उन दोनों लोगों से पूछा जो लोग मुझे लेकर गए थे, ये क्या माजरा, ये कौन सा इंसान है, इसके साथ ये सलूक क्यों किया जा रहा है? वो लोगों ने बाद में जवाब दिया, जब सारे के सारे हालात का, सारे के सारे मनाजिर का उन लोगों ने जवाब दिया, उन्हीं जवाबात में से एक जवाब ये था जो मंजर मैंने देखा। फरमाते हैं कि उन दोनों लोगों ने मुझे जवाब दिया कि वो इंसान जिसको आपने देखा गुद्दी के बल चित लेटा हुआ है, वो इंसान ऐसा था कि सुबह होने के बाद जब वो लोगों के दरमियान निकलता था, जब वो मुआशरे के अंदर आता था, गलत बयानी से काम लेता था, झूठ बोलता था और वो बात बात में वो गलत बातें बयान किया करता था, हकीकत हाल के बरखिलाफ वो लोगों के दरमियान बातें बयान करता था और वो बातें इसकी ऐसी थी कि मिनटों में, लम्हों में, सिकंडों में वो दुनिया के किनारों तक वो बातें पहुंच जाया करती थी, लोग उस पर यकीन कर लिया करते थे। आज उसे ये सज़ा दी जा रही है, मरने के बाद उसे ये सज़ा दी जा रही है, जबड़ों से लेकर उसकी गुद्दी तक चीरा जा रहा है, आँख से लेकर उसकी गुद्दी तक चीरा जा रहा है और ये मामला क़यामत तक उसके साथ किया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको ये बातें बयान की, इतनी सख्त सज़ा, इतनी सख्त वईद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने वाले के ताल्लुक से बयान की। हम और आप होशियार रहें, हम और आप अपनी बातों में, हम और आप अपने मामलात में, हम और आप अपनी ज़िंदगी के अंदर झूठ बोलने से बचें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने के बड़े नुकसानात बतलाए हैं और आपने झूठ को एक अजीम गुनाह बतलाया है। झूठ के ताल्लुक से खुलासा यह है, अब तक जो बातें मैंने आपके सामने बयान की हैं उसका खुलासा यह है कि बातचीत मकासद हासिल करने का ज़रिया, हम और आप अपनी ज़बान से जो बात निकालते हैं, हमारा मकसद ये होता है कि हमारी बात लोगों तक पहुंच जाए, हमारा मकसद हासिल हो जाए। हर वो शख्स जो मकसूद हासिल करने के लिए बात बोलता है, अगर मकसूद पसंदीदा, जो हासिल हम करना चाह रहे हैं अगर वो पसंदीदा है और उसे बग़ैर झूठ बोले हासिल करना मुमकिन है, तो ऐसी सूरत में झूठ बोलना हराम होगा। ऐसी सूरत में झूठ बोलना हराम होगा कि बग़ैर झूठ बोले इंसान का काम हो जाए, ऐसी सूरत में झूठ बोलना हराम होगा। लेकिन अगर झूठ बोले बग़ैर कोई चारा नहीं, ऐसी सूरत में झूठ बोलने से गुनाह नहीं मिलेगा। लेकिन उलमाए इकराम बयान करते हैं कि ऐसी सूरत में भी तौरिया से काम लिया जाएगा, और तौरिया का मतलब यह है कि ज़ूमाना गुफ्तगू करे, जिसका ज़ाहिरी मतलब कुछ और हो
باطنی مطلب کچھ اور ہو آپ کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ بات ہونی چاہیے کہ جب بادشاہ کے دربار میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پہنچے آپ کے ساتھ آپ کی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام تھی بادشاہ نے پوچھا یہ کون ہے یہ کون سی لڑکی ہے یہ کون سی عورت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا یہ میری بہن ہے حالانکہ بیوی تھی اگر کہہ دیتے میری بیوی ہے تو بادشاہ انہیں چھین لیتا اور حضرت سارہ علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجیت سے نکلنے کا حکم دیتا لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توریہ سے کام لیا بات بھی بن گئی بادشاہ نے دست درازی بھی نہیں کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بات بنا لی اور حضرت سارہ علیہ السلام محفوظ رہ گئی توریہ سے کام لیا جھوٹ بھی نہیں ہوا لیکن بظاہر ہم اور آپ کو لگتا ہے ایسا جھوٹ ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا یہ میری بہن ہے ظاہر سی بات ہے وہ اسلامی بہن تھی بیوی تھی لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ میری بہن ہے گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باطنی مفہوم یہ تھا کہ یہ میری اسلامی بہن ہے ہیں تو میری بیوی لیکن اسلام کے اعتبار سے اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے میری بہن ہے کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے انما المؤمنون اخوہ مومن مرد اور مومن عورتیں تمام کے تمام آپس میں بھائی بہن ہیں فاصلحوا بین اخویکم لہذا سارے لوگ اچھائی کے ساتھ سارے لوگ بہتری کے ساتھ اور حسن سلوک کے ساتھ آپس میں معاملہ کریں لہذا ہم اور آپ کو چاہیے کہ ایسے مقامات پر کہ اگر کسی کی جان بچ سکتی ہو کسی ظالم سے ہم اور آپ نجات دلا سکتے ہیں اگر کسی کی جان کا خطرہ ہے ہم اور آپ وہاں جھوٹ بول سکتے ہیں علماء کرام نے وہاں جھوٹ کی گنجائش نکالی ہے ایسے موقع پر جھوٹ بولنا جائز ہوگا آئیے میں اس جائز جھوٹ کی آپ کے سامنے ایک دلیل پیش کرتا ہوں حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں انہا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا آپ کہہ رہے تھے لیس الکذاب وہ شخص جھوٹا نہیں ہے وہ شخص کذاب نہیں ہے الذی یصلح بین الناس جو لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے جو لوگوں کے درمیان اختلاف کو ختم کرنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے فینمی خیرن او یقول خیرن چنانچہ وہ اچھی اور بھلی بات کرتا ہے اچھی اور بھلی بات کے ذریعے وہ دو اختلاف کرنے والوں کو اختلاف سے دور رکھتا ہے دو نفرت کرنے والوں کے درمیان الفت اور محبت کی بیج بوتا ہے جھوٹ بول کر غلط بیانی سے کام لے کر ایسا انسان جھوٹا ایسا انسان کذاب شمار نہیں کیا جائے گا زاد مسلم فی روایت امام مسلم رحمہ اللہ نے ایک روایت کے اندر مزید اضافہ کیا اس حدیث میں قالت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں ولم اسمعہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں سنا یرخص فی شیء مما یقول کہ آپ نے کسی چیز میں رخصت دی ہو الا فی صلاۃ سوائے تین چیزوں کے جھوٹ بولنا کہیں بھی جائز نہیں ہے جھوٹ بولنے کی گنجائش شریعت اسلامیہ نے باقی نہیں رکھی کہیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ بولنے کی رخصت نہیں دی ہے سوائے تین موقعوں سے سوائے تین صورتوں میں فرماتی ہیں حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ الحرب جنگ کے میدان میں دشمن فوج کا کوئی انسان آتا ہے کسی مسلمان سے پوچھتا ہے کہ تمہاری فوج میں کتنے آدمی ہیں کتنے دنوں کا کھانا بچا ہے اور تمہاری مدد کے لیے فوج آ رہی ہے لوگ آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں اب اگر ایسے موقع پر مسلمان سپاہی نے صحیح بات بول دی کہ ہمارے پاس 10 دن کا کھانا ہے یا اسی طرح سے ہماری مدد کے لیے مزید فوج نہیں آ رہی ہے ایسی صورت میں خطرہ ہے کہ مخالف دشمن مسلمانوں پر غالب آ جائے گی لہٰذا ایسے موقع پر انسان کو اجازت ہے رخصت ہے کہ جھوٹ بول سکتا ہے تاکہ رعب و دبدبا قائم ہو جائے کہہ دے 50 دن کا کھانا ہمارے پاس موجود ہے ہماری فوج آ رہی ہے ہمارے پاس طاقت ہے اسی طرح سے اور بھی ایسا مسئلہ کہ جس کی وجہ سے مخالف فوج پر رعب و دبدبا قائم ہو جائے مسلمان سپاہی جھوٹ بول سکتا ہے اسی طرح سے دوسری صورت والاصلاح بین الناس دو لوگوں کے درمیان جھگڑا چل رہا دونوں کے درمیان نفرت کی دیوار حائل ہے یہ اس سے بات نہیں کرتا یہ اس سے بات نہیں کرتا اب کیا مسئلہ ہے ایک انسان آتا ہے ثالث کا کام کرتا ہے دونوں کے درمیان اصلاح کرنا چاہتا ہے چنانچہ اس کے پاس جاتا ہے کہتا ہے ارے تم اس سے ناراض کیوں ہو تم اس سے غصہ کیوں ہو وہ تو تمہاری اچھائی بیان کر حالانکہ مسئلہ ایسا نہیں وہ تمہاری اچھائی بیان کر رہا تھا حالانکہ حقیقت کے بالکل برعکس
इस दूसरे इंसान ने उसकी बुराई बयान की थी, लेकिन ये तीसरा आदमी जाकर उससे कहता है कि वो इंसान तुम्हारी अच्छाई बयान कर रहा था, तुम्हारी तारीफ कर रहा था, तुम उससे नाराज क्यों हो। फिर वही तीसरा इंसान इस दूसरे इंसान के पास आता है और कहता है कि तुम उस इंसान से नाराज क्यों हो, तुम उस फलां आदमी से नाराज क्यों हो, वो तुम्हारी बड़ाई तुम्हारी अच्छाई बयान कर रहा था। इस तीसरे इंसान का झूठ बोलने का मकसद ये है ताकि दोनों के दरमियान मोहब्बत पैदा हो जाए, दोनों एक हो जाएं, दोनों के दरमियान जो नफरत की दीवार हायल हो चुकी है वो नफरत की दीवार टूट जाए, ये मकसद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी है ऐसे मौके पर बंदा झूठ बोल सकता है ताकि मुसलमानों के दरमियान मुसालहत की फिजा कायम हो जाए। तीसरी और आखिरी सूरत जिस सूरत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने की इजाज़त दी है, वहदीथ अर्रजुल इमरातहू वहदीथ अलमरअति ज़ौजहा। अज़्वाजी ज़िंदगी, शादीशुदा ज़िंदगी के अंदर कभी कभार मौका ऐसा आ जाता है एक बीवी के लिए अपने शोहर के ताल्लुक़ से, एक शोहर के लिए अपनी बीवी के ताल्लुक़ से ऐसा मसला आ गया कि जिस मसले को अगर मिनवान सच्चाई के साथ बयान कर दिया जाए एक दूसरे के सामने तो दोनों के दरमियान दरार पैदा हो जाए, दोनों एक दूसरे से नफरत करने लगेंगे। लिहाजा ऐसी सूरत में शादीशुदा ज़िंदगी को बाकी रखने के लिए, इस रिश्ते को कायम रखने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी है कि बीवी अपने शौहर से झूठ बोल सकती है। ताकि मकसद क्या है, मकसद पर हम और आपको निगाह रखनी, झूठ क्यों बोला जा रहा है, झूठ बोलने की इजाज़त शरीयत इस्लामिया ने शारे ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस लिए दी है, ताकि दोनों की ज़िंदगी जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो बाकी रह जाए, मोहब्बत बाकी रहे, वो नफ़रत में तब्दील ना हो। इस मकसद के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ की इजाज़त दी है ताकि बीवी की ज़िंदगी भी बाकी रह जाए, शोहर की ज़िंदगी भी बाकी रह जाए। बीवी शोहर से झूठ बोल सकती है, शोहर बीवी से झूठ बोल सकता है। ये तीन सूरतें जंग के मैदान में लोगों के दरमियान मुसालहत के लिए, और कभी कभार शादीशुदा ज़िंदगी में बीवी शोहर से, शोहर बीवी से, इन दोनों को झूठ बोलने की इजाज़त है। इन तीन सूरतों के अलावा कोई चौथी कोई पांचवी सूरत शरीयत इस्लामिया ने नहीं बताई है कि जिसमें झूठ बोलना जायज़ हो। हम और आपको हत्तल इम्कान कोशिश ये करनी चाहिए हम और आप झूठ से बचें, गलत बयानी से बचें, चाहे अल्लाह पर, चाहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से, चाहे बात बात में हम और आप झूठ बोलने से बचें, क्योंकि झूठ एक हलाकत खेज़ गुनाह है, झूठ एक कबीरा गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराया है, इसके नुकसानात दुनिया में भी बहुत ज़्यादा हैं, इसके नुकसान आखिरत में भी बहुत ज़्यादा हैं। ऐसा इंसान कामयाब नहीं हो सकता, ऐसे इंसान को हिदायत नहीं मिल सकती, ऐसा इंसान मुनाफिकीन की सफ़ में शुमार किया जाएगा और ऐसे शख्स के चेहरे पर क़यामत के दिन स्याही मल दी जाएगी। लिहाजा हम और आप होशियार रहें, झूठ बात ना बोलें, गलत बयानी से काम ना लें, हमेशा सच्चाई को लाजिम पकड़ें। अगर ज़रूरत है लोगों के दरमियान मुसालहत के लिए बीवी को शौहर से झूठ बोलना ज़रूरी है ताकि शादीशुदा ज़िंदगी बाकी रह जाए। जंग के मैदान में मुसलमान है, झूठ बोल सकता है, शरीयत इस्लामिया ने इजाज़त दी है। ये तीन सूरतें, इसके अलावा कोई और सूरत झूठ बोलने की नहीं है। लिहाजा हम और आप झूठ बोलने से बचें, अल्लाह तबारक व तआला की तालीमात पर अमल करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपने लिए आइडियल, अपने लिए नमूना और उसवा माने, तस्लीम करें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको झूठ से बचते रहने की तौफीक अता फरमाए, हम और आपको बेहतरीन और अच्छी बातों को अपनी ज़िंदगी में दाखिल और शामिल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, बस ये चंद बातें झूठ के हवाले से आप तक पहुंचाई गई। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात आपको पसंद है, हम और आपकी कोशिश होनी चाहिए इन तालीमात पर हम अमल करें, झूठ से बचें, अपने अहल आयाल को बचाएं, ख़ुद भी बचने की कोशिश करें, वरना अल्लाह तबारक व ताला हर बात पर कादिर है। नाज़रीन किराम, अब हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, इंशाल्लाह हमारी और आपकी अगली मुलाकात अगली नशिस्त में एक नए उनवान के साथ और कुरान और हदीस के नए दलाइल के साथ इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। आप हमें इजाज़त दें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।